सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। This video powered by Steamzo.com. By app installs for Android and iOS application. On CPI, CPA, CPM basis. Hello friends, welcome to our channel 9gens Unboxing। और हम करने वाले हैं Huawei के न्यू स्मार्टफोन P20 Pro की अनबॉक्सिंग। हाँ, आज हम बात करेंगे इसी फ़ोन के बारे में कि क्या है इस फ़ोन के कंटेंट्स और फीचर्स। तो चलिए हम पहले पैकेट के कवर को खोलते हैं। यहाँ पर हमें फ़ोन के बॉक्स के ऊपर मिल जाती हैं कुछ जानकारियाँ इसी फ़ोन के बारे में और इसकी प्राइस और इसके फीचर्स के बारे में। तो चलिए बॉक्स को खोल लेते हैं और देखते हैं कि हमें बॉक्स में और क्या कंटेंट्स मिलते हैं। बॉक्स में सबसे ऊपर हमें मिलता है Huawei का प्रीमियम न्यू स्मार्टफोन P20 Pro, जो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो चलिए एक बार फ़ोन को रखते हैं साइड में और देखते हैं कि और क्या है इस बॉक्स में। इसके बाद सबसे पहले हमें मिल जाती है पेपर गाइड, जिसमें दी गई है कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ इसी फ़ोन के बारे में, जिसे आप पढ़ सकते हैं। और साथ में हमें मिलता है ट्रांसपेरेंट स्लिम बैक कवर इसी फ़ोन के लिए। हमें मिलती है एक USB Type-C केबल तथा 3mm जैक वाले पावरफुल ईयरफोन्स तथा साथ में मिल जाती है एक एक्स्ट्रा पिन, जिसे काम में ले सकते हैं आप अदर वर्क्स में। साथ में हमें मिलता है Huawei का पावरफुल एडेप्टर, जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है और फ़ोन को जल्दी ही फास्ट चार्जिंग करने में सक्षम है। हम बात करते हैं फ़ोन के फिजिक्सल ओवरव्यू की। तो सबसे पहले हमें फ़ोन के चारों तरफ लगे हुए प्रोटेक्शन को हम हटा देते हैं। और देखते हैं कि फ़ोन वास्तव में कैसा दिखाई देता है। फ़ोन देखने में काफ़ी प्रीमियम है, जो कि पूरी तरह ग्लास बॉडी से निर्मित है, जो इस फ़ोन को डस्ट प्रूफ और वाटर प्रूफ बनाता है। यहाँ पर फ़ोन पर जो आपको स्क्रीन मिलती है वो है 6.1 इंच की OLED डिस्प्ले और आपको फुल HD प्लस मिलता है 4.08 ppi के अंदर। फ़ोन की परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए इस फ़ोन में आपको मिलता है किरिन का 917 लेटेस्ट प्रोसेसर, जो कि 8.1 गीगाहर्ट्ज़ पर रन करता है। बात करें इस फ़ोन की मेमोरी की, तो इसमें आपको मिलती है 6 GB की रैम और 128 GB की स्टोरेज। यह फ़ोन 4 GB रैम और 64 GB वेरिएंट में उपलब्ध नहीं है। बात करते हैं इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की, तो आपको फ़ोन में मिलता है रियर कैमरा, जो कि मेन कैमरा है वह आपको मिलता है 40 मेगापिक्सल का और रियर LED फ्लैश के साथ। साथ में आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 24 मेगापिक्सल का, जो सेल्फी के लिए बेस्ट है। बैटरी की जहाँ तक बात है, आपको मिलती है 4000 mAh की पावरफुल बैटरी, जो Huawei की सुपर चार्जिंग को सपोर्ट करती है।
इसके अलावा आपको फ़ोन में काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं, लेकिन जो कैमरा और डिस्प्ले है वह सबसे बढ़िया फीचर है। कैमरा में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे नाइट शॉट, लो लाइट में अच्छी फ़ोटो ले सकते हैं और साथ में आपको मिलता है सुपर स्लो मोशन मोड। डिस्प्ले में आपको मिलता है फुल नॉच वाला डिस्प्ले, लेकिन अगर आपको नॉच पसंद नहीं है तो आप इसे चेंज भी कर सकते हैं। यह फ़ोन आपको 4 डिफरेंट कलर में मिलता है, जो कि है ब्लैक, मिडनाइट, ब्लू, पिंक, गोल्ड और ट्वाइलाइट। दोस्तों, इस फ़ोन की यही थे कुछ मुख्य फीचर्स। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ। तो कमेंट में मुझे बताइए कि आपका फ़ोन कैसा लगा, क्या है आपके रिव्यूज और कुछ इस फ़ोन के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। जय हिंद, जय भारत।